एक्सरसाइज किया है क्योंकि एज आई टोल्ड यू कि पूरा बाहर जाने के लिए कोई चांस ही नहीं है, ना वॉक करने जा सकते हैं ना कहीं जा सकते हैं। तो फिर मैंने डिसाइड किया कि कभी ना कभी तो स्टार्ट करना पड़ेगा। मैं आजकल 1 वीक से थोड़ा थोड़ा कर रही हूँ, नॉट एवरी डे, लाइक हफ्ते में 2-3 दिन थोड़ा सा तो बॉडी मूवमेंट होना चाहिए। अभी मैंने घर पे ही 15 से 20 मिनट स्ट्रेचिंग किया है, थोड़ा सा हल्के फुल्के एक्सरसाइज किए। घर पे ना बीटरूट कोई खाता नहीं है जल्दी, तो मैंने क्या किया, हाफ एप्पल डाला है, थोड़ा सा कैरेट, थोड़ा बीटरूट डाल के जूस बना लिया। तो इतना जूस निकला है, 1 बीटरूट, हाफ एप्पल एंड थोड़ा सा हाफ कैरेट का इतना जूस निकला है। और मेक श्योर कि ये जो स्ट्रेनर में पल्प है ना, इसको ऐसे स्पून से दबा दबा के जूस निकालना है, वरना बहुत वेस्ट हो जाएगा। ऑनेस्टली इट्स नॉट टेस्टी, रोज़ नहीं पी सकते, इट्स नॉट टेस्टी, बट या कभी कभी लाइक वीक में 1 या 2 बार पी सकते हैं। थोड़ा सा मैंने इसमें ब्लैक सॉल्ट डाला है ताकि थोड़ा सा पीने लायक टेस्ट हो। बाकी अगर आप बहुत सोच के पियोगे तो पिया नहीं जाएगा, तो फटाफट मैं पी लेती हूँ। सो ये चहक की फ्रेंड एम्बर ने चहक को गिफ्ट दिया था, सो ये लोग ये फिक्स करने में लगे हैं। गाइस ये है बालकनी का हाल, सोचो जबकि ऊपर शेड है फिर भी यहाँ पे इतना स्नो आ गया है। ओके एंड सी इतना स्नो इधर है बालकनी में। ये जो आपको दिख रहा है यहाँ पे पूरा बर्फ़ थोड़ा सा ऊंचा दिख रहा है, यहाँ पे ना सीट है बैठने की, और ये पूरा देखो, ये देखो ये पूरा ढक चुका है बर्फ़ से। यहाँ पे 2 सीट है बैठने के लिए। ये मैं अपने विंडो से दिखा रही हूँ। पुलाव रख दिया गाइस मैंने पकने के लिए, और अभी मैंने लगाया है हेयर मास्क और इसको मैं 30 मिनट्स रख के वॉश करूँगी, तब तक मेरा खाना हो जाएगा। टू शो यू, द फर्स्ट इज़ दिस काजल फ्रॉम लैंडकॉम, और बहुत ही अच्छा काजल है। अगर आपको कोई अच्छा काजल चाहिए, जैसे कि आप मेरे आईज में देख सकते हैं, मेरे आंखों में अभी तक काजल दिख रहा है जबकि मैंने नहा लिया है। 2 से 3 बार मैंने फेस वॉश कर लिया जब से मैंने काजल लगाया था। सो अगर आप थोड़ा सा अच्छे काजल में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, सो दिस इज़ अ नाइस काजल लैंडकॉम, और काफ़ी चलता है ये। और इसके आगे ना ऐसे स्मच करने के लिए ये टिप दिया है, सो इट्स वेरी इजी स्मोकी आइज के लिए। बस काजल को रफली लगा लो और ये स्मजर से स्मच कर लो, इट्स वेरी इजी। नेक्स्ट प्रोडक्ट जो मैंने अभी ट्राई किया है, सो निक्स का है प्रोफेशनल मेकअप ब्लेड एंड शेड। एक तरफ ऐसे स्पूली है और एक तरफ है प्रोडक्ट, और काफ़ी अच्छे से अलग अलग कलर में। दिस इज़ डार्क ब्राउन, ऐश ग्रे, ब्लैक, और ब्राउन के अलग अलग शेड, ब्लैक के अलग अलग शेड। ये है स्पूली और यहाँ से ऐसे निकलता है प्रोडक्ट रोल करके। हाय गाइस, तो आज है फैमिली डे कनाडा में, और स्कूल और ऑफिस की छुट्टी है। तो अभी हो रहे हैं इवनिंग के 6:40 एंड इट्स ऑल डार्क आउटसाइड। सो ऐसे ही पूरा दिन घर में रहने के बाद हमने सोचा कहाँ जा सकते हैं यार। अभी आज ना मॉल वगैरह भी सब कुछ बंद है, सुपर स्टोर वगैरह एवरीथिंग इज़ क्लोज्ड। सो अभी हम जा रहे हैं ऐसे ही टिम हॉर्टन कॉफ़ी पीने। एक बहाना होता है टिम हॉर्टन जाना है, थोड़ा बैठने के लिए, थोड़ा चिल करने के लिए, अदरवाइज़ ऐसा कुछ नहीं कि हमें कॉफ़ी की बहुत आदत है। यहाँ पे आई थिंक जितना हमें पता है कि कनाडा में फैमिली डेज़ में जैसे ये लोग ना नहीं रहते ना फैमिली के साथ, पेरेंट्स ग्रैंड पेरेंट्स के साथ, तो दिस इज़ द डे वेयर दे मीट। ऐसा नहीं है, और दिन भी मिलते हैं, बट ये दिन क्योंकि फैमिली डे है तो दे मेक श्योर कि दे मीट द फैमिली, और अच्छा डिनर या सपर या वट एवर अपना खाना एंजॉय करते हैं। कुछ लोग बेकिंग एंजॉय करते हैं। मैंने भी सोचा था आज कुछ बेकिंग करूँगी, बट बेकिंग सोडा नहीं है, बिकॉज मैं बेकिंग मैंने अभी तक किया नहीं है। सो मैं बहुत जल्दी कुछ बेक करूँगी, चेक के टिफ़िन के लिए भी काम आएगा। सैटरडे संडे मंडे आफ्टर 3 डेज़ कल चेक स्कूल जाएगी, एंड आई कांट टेल यू इतना सारा स्नो ही स्नो है। तो आई डोंट नो कल ये लोग स्कूल
स्कूल के अंदर तो हीट ऑफ कोर्स हीटर है, बट बाहर आने के बाद ना बच्चे आते नहीं है यार, उनको घर आना नहीं होता है, इन्हें स्नो में खेलना होता है। कल स्नो स्लेजिंग का आपका एक्सपीरियंस कैसा था? अच्छा था। और बताओ, झूठ मत बोलो। नहीं, अच्छा था। So, मेरा मन कर रहा था कि मैं ईच एंड एवरीथिंग ब्लॉग करके डालूं, ताकि उस टाइम पे वो बहुत फनी लग रहा था। एनीवेज फर्स्ट एक्सपीरियंस था, सो होता है ऐसी चीजें, मेरे साथ भी हो सकता था, मैं बच गई। पहली बार हुआ है कि हम टिम हॉर्टन के अंदर जाके वापस बाहर आ गए, जस्ट बिकॉज वहाँ पे सीट नहीं था, क्योंकि आज फैमिली डे है तो यहाँ पे सब कुछ बंद रहता है, सारे प्लाजा वगैरह सब कुछ बंद है। फैमिली डे मतलब यहाँ पे एम्प्लॉयज को भी ये लोग नहीं बुला सकते ना, क्योंकि सबको फैमिली डे सेलिब्रेट करना होता है, तो इसीलिए यहाँ पे लिमिटेड चीजें ही ओपन होती है। जैसे कि टिम हॉर्टन एक ऑप्शन है जहाँ पे बैठ के यू कैन चिल, यू कैन टॉक, मैकडोनल्ड्स हो गया, ये सारी चीज, थोड़ी बहुत ऑप्शंस, जस्ट बिकॉज कि वहाँ बैठ के लोग थोड़ी बहुत बातें करें, गेट टुगेदर करें, तो ये एक ऑप्शन है। बट यहाँ जहाँ पे हम हमेशा जाते हैं पूरा पैक है। सो वी आर गोइंग टू अनदर प्लेस, लेट्स सी वहाँ का क्या स्टेटस है। बोलिंग वगैरह के लिए आ सकते हैं यार, बट बच्चे के साथ पॉसिबल नहीं। सो यहाँ पे ऐसे देखो, यहाँ पे अंदर ऐसे लेयरिंग करनी पड़ती है। ये एक पहना है चेक ने, इसके अंदर एक पहना है, ये पहना है, और बाल बनाना बाकी है। सो ये आ गया। इसके अंदर भी 2 पैंट पहना है, अभी ये स्नो पैंट। तो इतना सब कवर करना पड़ता है सुबह स्कूल जाने। आज मैंने भी ये पहना है अंदर से, थर्मल पहना है, फिर ये पहना है, बिकॉज मैं वैसे रोज़ नहीं पहनती हूँ, बट आज पहना है क्योंकि आज -18 दिखा रहा है बाहर, और घर में भी फील हो रहा है कि बाहर बहुत ठंडी है, क्योंकि हीटर भी इतना अच्छे से काम नहीं कर रहा है घर में। सो इट्स वेरी कोल्ड, क्योंकि पूरा वीक स्नो स्टॉर्म था, तो ऑफकोर्स अभी नेक्स्ट वीक जब स्नो होता है ना, उससे ज़्यादा ठंडी होती है जब स्नो स्टॉप हो जाता है। सो आज है ट्रैक के लिए टिफ़िन में ये सारी चीज़ें, दूसरा टिफ़िन है ये थर्मस। सो दोनों गरम गरम टिफ़िन पैक हो गया है। एंड देन है योगर्ट, ये रास्ते की हालत देखो, रास्ते में जितना भी स्नो था सारा साइड किया है। आज दिन अच्छा लग रहा है, धूप निकली हुई है, लेकिन ये धूप का कोई फायदा नहीं है, ठंडी जितनी होनी है उतनी होती है। बस ये है कि थोड़ा सा दिन ब्राइट लगता है, थोड़ा सा उजाला लगता है, रोशनी लगती है, अदरवाइज धूप से कोई वार्म नहीं मिलने वाला है। गाइस कितना बर्फ का ढेर लगा है। ये जो गराज है, गराज के अंदर खुद क्लीन करना पड़ता है, और देखो ये खुद इन लोगों ने शॉवेल से पूरा बर्फ साइड किया है। गाड़ी आती है स्नो साइड करने के लिए, बट थोड़ा बहुत अपने घर के आगे का हटाना पड़ता है। इतनी स्नो में भी छोटे छोटे न्यूबॉर्न बेबीज को भी पेरेंट्स लेके आते हैं स्कूल ड्रॉप करने, अगर उनके कोई बड़े भाई बहन है तो। स्कूल छोड़ने के बाद हम थोड़ी ग्रोसरी शॉपिंग के लिए आ गए, क्विक 5 मिनट्स के लिए। ये देख सकते हो कितना मोटा यहाँ से लेके यहाँ तक बर्फ है। सी द हाइट, इट्स लाइक अ बेड, स्नो का बेड। तो सबसे ज़्यादा ठंडी हमारे घर में लगती है हितेश को, सबसे ज़्यादा ठंडी फील्स लाइक -25 है राइट नाउ। बोलने पे नहीं हो रहा है क्योंकि ऐसा लग रहा है मेरे लिप्स जम गए ठंडी से।
से ये रोड वैसे तो साफ़ होता है, गाड़ी आके साफ़ करके जाती है, गाड़ी आई है क्योंकि यहाँ व्हील्स का निशान दिख रहा है, बट राइट और लेफ्ट का जो स्नो है वो धीरे धीरे गिर गिर के रास्ते में वापस स्नो हो गया। बिना ऐसे पॉकेट में हाथ डालना पड़ता है, अदरवाइज पूरा हाथ फ्रीज हो जा रहा है। सो गाइस, अगर हाथ मेरा ऐसे फ़ोन पकड़ा है ना बाहर, तो ऐसा लग रहा है जैसे कितना पेन हो रहा है ठंडी से। विदाउट ग्लव्स तो 5 मिनट हाथ नहीं निकाल सकते, और अगर ग्लव्स नहीं पहना है तो जैकेट के अंदर हाथ रखना पड़ता है। इट्स सो कोल्ड टुडे। ब्लड होते हुए दिख रहा है क्योंकि फट गया ठंडी से। ठंडी से यहाँ पे जो गोरे लोग हैं उनका तो स्किन ऐसे हो गया है ना। तो पहुँच गए हैं हम घर, और हितेश की हालत ऐसी है कि वो बात ही नहीं कर पा रहे हैं। उनका मैं इनको वॉक पे लेकर आई थी, तो 15-20 मिनट हम लोग वॉक करके आए, और अभी हालत इतनी ख़राब है कि हितेश बात ही नहीं कर पा रहे। सो ऐसा ही टोल्ड यू कि सबसे ज़्यादा ठंडी हितेश को लगती है हमारे घर में। हर वाइफ ऐसी चाहती है ना, पति बात ही नहीं करता है। सी बोल रहे हैं कि हर वाइफ चाहती है पति बात ही ना करे, इसलिए जानबूझ के मुझे ठंडी में लेकर गई है। गए थे फ्रेश को, और थोड़ा फ्रूट, हरी सब्जी लेकर आई हूँ, पराठे या सब्जी बना लो। सो इट्स नाइस। पालक और मेथी है। कैप पहनने की वजह से ना बाल बहुत ख़राब हो जाते हैं। एनीवेज, सो गाइज, ये वाला जो वार्मर है ना, ये मैंने डीकैथलॉन से लिया था लास्ट टाइम जब मैं आ रही थी, एंड इट्स अ वेरी नाइस वार्मर। अगर आप इंडिया में भी कहीं जा रहे हैं, जैसे मनाली या कश्मीर, शिमला जैसे बहुत सारे लोग जाते हैं, तो ये बहुत अच्छा वार्मर है। इनफैक्ट अभी इसके बाहर से मैंने जैकेट पहना, तो मुझे आई कैन फील कि मैं जब पीठ में हाथ लगा रही हूँ तो मुझे हल्का सा स्वेट जैसा लग रहा है। इतना ही ठंडी थी बाहर की स्किन ऐसे फ्रीज हो गया था, लिप्स, इतना फेस ओपन था तो पूरा फ्रीज हो गया था, हाथ फ्रीज हो गए थे। लेकिन जब ये वार्मर पहना है ना तो अंदर से बहुत अच्छा वार्म मिला इससे। सो डीकैथलॉन का ये वार्मर है मेरे पास, शूज़ है, कैप है। सो डीकैथलॉन से ज़रूर लेना अगर आप देख रहे हो कोई अच्छा वार्मर या जैकेट या शूज़, सॉक्स, तो ठंडी के लिए अप्रोप्रिएट वहाँ पे आपको मिल जाएगा अकॉर्डिंग टू द टेम्परेचर। हाय गाइस, अभी हम जा रहे हैं चहक को लेने स्कूल से। What are you doing? फिर हमने दोपहर को खाए हैं राजमा चावल, सम सैलेड, और इसके बाद शाम को मैंने थोड़ा सा बेसन, चावल का आटा, जो भी आपको मसाले डालने वो डाल दीजिए। कोई भी सीजनिंग आप ऐड कर सकते हैं। ये टिक्का मसाला, होममेड पनीर है मेरे पास। दही में सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लेना है। पनीर को क्यूब्स में कट करके इसको मैरिनेट करने रख दूंगी, और थोड़ा सा ऑयल ऐड करना है और डीप फ्रीज में रख देना है। अगले दिन रोस्ट करके आप बच्चों को टिफिन में दे सकते हैं, चटनी के साथ, केचप के साथ, बहुत ही यम्मी लगता है। कार वॉश कीजिए, और इसके अंदर कार वॉश हो रहा है ऑलरेडी। यहाँ डायरेक्ट डेबिट कार्ड से आपको पे करना है, तो ये बनाया मशीन। सो ऐसे ये ओपन होता है, फिर ये गाड़ी निकल गई, अभी हमारी बारी। तो ये वॉश कराना बहुत ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पे स्नो मेल्ट करने के लिए जगह जगह पे सॉल्ट डाला रहता है, तो वो गाड़ी को रस्ट कर सकता है। तो इसीलिए, क्योंकि मेटल बॉडी होती है ऑफ कोर्स, तो इसीलिए ये टाइम पे क्लीन कराना बहुत ज़रूरी है। ये ऑटोमेटिक क्लीन होता है, बस अंदर जाना है। ये सारा इसमें सोपी वाटर, ये सब चीज़ अभी अपने आप करेगा गाड़ी को क्लीन। ये ऐसे स्लाइड होके आ रहा है, ये पूरा क्लीन करेगा। पहले पानी डाला, अभी ये क्लीन हो रहा है। अभी सोप डाल दिया है, देखो ऐसे रोलर जैसा होता है।
और ऐसे ही ये साइड का भी होता है। ये बैक पे हो रहा है यहाँ। एक और बार यहाँ पे सोप आया है, अब ये पता नहीं 2 बार ये लोग सोप डाल के क्लीन करते हैं। सो डिपेंड करता है, $16 का भी है, उसमें एक ही बार सोप डाल के क्लीन होता है। ये $21 है विद टैक्स। इनफैक्ट ड्राई भी होगा अभी गाड़ी। ड्राइव अहेड, तो हमें थोड़ा सा आगे जाना है ताकि ड्रायर बने हुए हैं। इफ़ यू कैन सी हियर ये ब्लैक, तो ये ड्रायर से अभी पूरी गाड़ी ड्राई हो जाए। सो मिलती हूँ मैं आपको अपने नेक्स्ट व्लॉग में गाइस। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल, लाइक शेयर एंड कमेंट।